लोभ छाड़ी पारिबेनी कि सुरेश? नवीन सरकार भली मोहन सरकार बिकन रहिबो आधिपत्य ना पांड्यन को अनुगामी सुरेश को आउट करिवे मोहन? चर्चा रे पूर्वतन मुख्य सचिव सुरेश महापात्र पुणी थे नवीन सरकार भली मोहन सरकार रे निजर आधिपत्य विस्तार करने को कले योजना। तेबे किभली निजर योजना करिसेंती आसंतु जानिबा। राज्यर परवर्ती मुख्य सूचना कमिशनर एवं कमिशनर सदस्य किए हेबो एहाकु नै एबेठारु कल्पना जल्पना जोर धरिथिबा बेले हठात आवेदनकारी तालिका सार्वजनीन हेबाकु नै अनेक संदेह उंकी मारिछि। कारण पूर्वरु केबे भी आवेदनकारी तालिका सार्वजनीन हेउ नथिला, किंतु प्रक्रिया चूड़ांत हेबा पूर्वरु काहींकि तालिका हेला सार्वजनीन, कहा निर्देश रे हेला सार्वजनीन ताहा एबे रहस्य रे। राज्य मुख्य सूचना कमिशनर थिले जलद कुमार त्रिपाठी। तांको कार्यालय पुरिबा परे एबे आउ केही सीआईसी नाहंती। तेणु सूचना कमिशन पुनर्गठन करने निमंते मोहन सरकार पाखरे सुजोग रही। एथिमाई अनेक प्रतिष्ठित व्यक्ति आवेदन करिसेंती, किंतु जेउ आवेदनटी अधिक चर्चा सृष्टि करिछि ताहा हेउछि सुरेश चंद्र महापात्रंकु नै। निर्धारित तारीख पूर्वरु मुख्य सूचना कमिशनर पदवी पाई आवेदनकारी संख्या 43। गत नवेम्बर 2 तारीख सुधा आवेदन करने निमंते सरकार विज्ञप्ति जारी करथिले। तेबे काहींकि सुरेश को नै एते चर्चा व आलोडन? सुरेश महापात्र हेउछंती पूर्वतन मुख्य सचिव। सर्वाधिक 3टी किस्ती रे तांको कार्यकाल बढ़ाइथिले नवीन सरकार। परे तांकु ओडिशा विद्युत नियंत्रकर अध्यक्ष भावे नियुक्ति मध्य देइथिले नवीन सरकार। मुख्य सचिव थिबा बेले सुरेश को एकाधिक समय बीके पांड्यन को अनुगामी भावे देखा जाइछि। प्रदीप कुमार जेना मुख्य सचिव हेबा परे बोधुए तांकु नियंत्रण करबा निमंते सुरेश को नवीन को परामर्शदाता भावे सीएमओ रो अवस्थापित करा जाइथिला। तेणु जड़े निरुता पांड्यन पंथी अधिकारी भावे चर्चित चेहरा थिले सुरेश। एबे क्षमता उपभोग कर सारिबा परे भी मुख्य सूचना कमिशनर हेबा पाई काहींकि तांकर एते आग्रह? कोन सरकारी सुविधार लोभ छाड़ी पारु नाहांती सुरेश, ना पांड्यन को परामर्श रे मोहन सरकार एंट्री मारिबाकू चेष्टा करूछंती सुरेश? तेबे सुरेश को सीआईसी पदरे मोहन बसाउछंती कि आउ काहाकू बसाउछंती ताहा देखिबाकू बाकी रहिला। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।